हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज सुबह के बज रहे हैं 7 और मैं छत पे जाकर देखी तो फिर माहौल कुछ ऐसा था कि हमारा पूरा मोहल्ला पानी से डूबा हुआ था। और बारिश कल रात में 6 बजे से हो रही है और अभी भी हो ही रही है हल्की हल्की सी। और लाइट भी हमारे यहाँ कल शाम को 6 बजे से गई थी और अभी सुबह के 7 बज चुके हैं, लाइट अभी भी नहीं आई है। इतना पानी भरा हुआ है हर तरफ। हर बार ऐसा ही हो जाता है हमारे यहाँ। शाम को जब 6 भी बजे से हो बारिश रही अगर है लगातार और लाइट भी रात हमारे यहाँ भर 6 हो बजे गई से ही तो गई हमारे हुई घर है के बाहर और अभी पानी तक भर ही लाइट आई जाता है। नहीं है। सुबह वो के नाला है जो पीछे दिख रहा है 7 वो बज पूरा गए भर हैं चुका और है देखो और हमारे ये बगल बगल वाले वाले का घर में घर है कैसे जो पूरा कि उनका घर डूब लगभग गया भर है। ही चुका है। सब बेचारे कुछ निकल डूब नहीं गया है। सकते वो लोग बाहर। हम भी नहीं निकल सकते बाहर, बस सारे थोड़ा सा पेड़ ही बचा हुआ है पौधे हमारे घर के अंदर। और पानी एक चीज़ भर के और दिखाती हूँ, झूला। देखो झूला, देखो पूरा डूब चुका है झूला। एक चीज़ और दिखाती हूँ मैं, इधर आपको एक चीज़ और दिखाती हूँ पीछे। हाँ, मेरे पीछे उधर देखो ट्रैक्टर दिख पीछे रही है मेरे आपको। ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर इतना ऊंचा ट्रैक्टर दिख होता रहा है है, आपको, वो पूरी भी तरह डूब चुका आधे है। से ज़्यादा डूब चुका है उसका पहिया। ये देखो मैं बैक कैमरे से फ्रंट दिखाती कैमरे से हूँ, ले रही थी मैं, बैक बैक कैमरे से कैमरे से दिखाती हूँ दिखाती हूँ। आपको। देखो ट्रैक्टर पूरा आधा डूब चुका ओ है। माय ये इनका गॉड, घर इनका देखो। घर, इनका घर। ओह माय गॉड, पूरे कितना नाला पानी नाला हो को गया देखो, है। पेड़ देखो, सब कुछ डूब चुका है। पानी पानी हो चुका अभी है, भी पानी बारिश हो पानी। रही है फ्रेंड, अब मेरे तो कैमरे थम में भी जाओ पानी आ गया पानी, है। थोड़ा तो शर्म करो। हमारा घर भी डुबा दोगी क्या? बारिश डबल अभी भी स्टोरी। है, लगातार बारिश हो रही है शाम को 6 बजे हमारे से। घर से ये नज़ारा बहुत अच्छा दिख रहा है, इसलिए सब हमारे घर की छत पे आके देख रहे पानी हैं पानी क्या हो हो गया, क्या हो गया गया। ये देखो हमारा एक चीज़ और घर, दिखाती हूँ मैं, पानी झूले को देखो, पानी झूले को, हो सी गया। सॉ, स्लाइडर, और ये देखो ये सब सामने डूब फ्रंट चुका का है। है तबाह व्यू। हो चुका ऐसा है पूरा हमारा पानी मोहल्ला, भर पूरा गया है तबाह। पूरे घर के सामने। तबाह, अब सबके घर कोई हमारे आधे घर आधे आ डूब नहीं चुके हैं सकता, पूरे। ना हम किसी के घर और ये जा नहीं हमारे घर सकते। के अंदर पानी बहुत कम आता है, ओ माय लेकिन इस गॉड, बार हमारे घर में घर भी के भर अंदर गया भी है। पानी आ गया है। हमारे और घर के हमारे घर अंदर भी 2 आ गया सांप भाई मिले पानी। हैं, दूसरे 2 के घर सांप के मिले अंदर नहीं, हमारे घर के हमें अंदर भी आ चुका है। तैरते हुए पानी ये में। देखो तबाही का और ये आलम। देखो घर के बगल पूरे